से इसे थोड़ा सा प्रेस कर देना है और कॉर्नर से कॉर्नर में लाना है। तो ये बन के हमारा रेडी हो गया एरोप्लेन। तो चलिए हम लोग एरोप्लेन उड़ाते हैं। और जिसको नहीं आता है उसे मैं बता देती हूँ। पहले नीचे से हमें एरोप्लेन पकड़ना है और फिर थोड़ा ऊपर जाके उसे फेंक देना है। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। तो देखा फ्रेंड्स कि इतना इजी है एरोप्लेन को उड़ाना। तो जिसको आता है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा एंड लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब